बेटी अपने पापा से जिद कर रही थी। पापा बोले आगे मैडम है, थोड़ा चुप रहो बेटी। तभी मैडम आती है। लड़का बोलता है मैडम आप यहाँ, मैडम बोलती है क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकती क्या। लड़का बोला ठीक है मैडम हम लोग जा रहे हैं। तभी बेटी पापा का कान पकड़कर बोली अब भागने की कोशिश मत करना। तभी मैडम बोली कितनी प्यारी हो बेटी। तभी लड़की मैडम के पास जाती है और बोलती है पता है पापा हमेशा आप ही की बातें करते हैं, पर उनको मत बताइएगा कि मैंने बताया है। तभी अपनी बेटी को उसके पापा दौड़ाने लगते हैं। तभी लड़का आया और बोला मैडम आपने बुलाया था। मैडम लड़के को लाइक करने लगी थी। तभी असिस्टेंट आकर उन दोनों का काम बिगाड़ देती है। तभी मैडम लड़के को कपड़ा पहनवाती है। लड़का बोलता है मैं कैसा लग रहा हूँ। असिस्टेंट बोली आप अच्छा लग रहे हैं। तभी मैडम लड़के के पास जाती है और कॉलर को सीधा करके बोलती है आज बहुत प्यारे लग रहे हो। क्या इस बार मैडम अपने दिल की बात कह पाएंगी। जानिए पार्ट 2 में। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब